ये फकीर नहीं खाओ, ये छोटी बच्ची बहुत गरीब है। यह लड़का छोटे बच्चे को देखकर बादाम खाता है और कहता है कि खाओ, लेकिन छोटी बच्ची इसे काफी देर तक देखने के बाद खाना चाहती है। लड़की का पिता बहुत गरीब है, इसलिए वह उसके लिए अच्छा खाना नहीं खरीद सकता। बड़ा लड़का चला गया और वह उन मेवों के छिलकों को मुंह में रखकर खाता है। उसके पिता सो रहे थे। उसके बाद लड़की की माँ आती है। लड़की कहती है, मैं ये बादाम खाऊंगी। लड़की बहुत परेशान है। लड़की की माँ छोटी लड़की से नाराज होकर घर जाती है और कहती है कि मैं तुम्हारे लिए बादाम खरीद कर लाऊंगी। लेकिन इस बेचारी लड़की को सिर्फ 2 लोगों ने ही लाइक किया है और सभी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें।